यह है सुबह सुबह हिमाच्छादित हिम पट्टिकाओं के हिमालयी दर्शन। आज सुबह सुबह मौसम अच्छा था। समय है 8:30 बजे अभी। ये देखिए, ये पंचाचूली हिमालयी है। काफ़ी साफ दिख रहा है यहाँ से। यह है नंदा घोंट। ये देखिए, काफ़ी अच्छा लग रहा है अभी यहाँ। वाह, आज मौसम साफ होने की वजह से इनके दर्शन हो गए। ये देखिए।